Gözü görmüyor hep Rus. मोट ये हटा दो जी। भाई पूरा ऐसा क्या लोग जरा बात हुई है ना आपकी? आ रहे हैं भैया, भैया से बात करनी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है बिल्कुल ज़्यादा भी। कितने आओ ये बाइक को तो कुछ नहीं हुआ ना? गाड़ी भी मिट गई। अरे जो भी मिट गया तो आ रहे हैं। अरे भैया हो जाएगा सर, बिल्कुल बिल्कुल, तभी तो वीडियो बना रहा हूँ कि क्या क्या हुआ। किसी की बचुआ ही नहीं है, बिल्कुल कितना सामान रखो तो किसी का बात सुनने की जरूरत नहीं है। ठीक है भैया आ रहे हैं, कोई तुम लोग कोई कुछ नहीं देने वाला है, सब बोलते हैं बस। ठीक है हाँ बस जो भी आपका नुकसान हुआ ऐसे थोड़ी नहीं। अरे आ जाएगा यार, तुम लोग हल्ला मत करो। ये काली चैन सब पर लेते ही रख दो। सुनो काली चैन नान लाइट कटी हुई है सर आ रही सर, बस यहीं से आ जाएगी तुरंत बिल्कुल। सर बोल दिए आ रहे हैं। फोन कर दिया आपको? जी जी मेरा काम नहीं कर रहा। बिल्कुल सर, बिल्कुल जा रहा हूँ। ठीक ठीक, फोटो हमको दे देंगे सर यार। अरे फोन कर दिया, आ रहा है यार।